ये है वो खतरनाक शिकारी जिसका खौफ जमीन से लेकर आसमान तक रहता है और ये जब शिकार पे निकलता है तो बड़े से बड़े जानवर को भी उठा के ले जाता है। नॉर्मली ईगल का वेट 6 से 7 किलो तक होता है और इनके पंखों की लंबाई 7 फीट तक होती है। ये आसमान में 1000 फीट की ऊंचाई तक उड़ सकते हैं। ईगल अपने शिकार पर 300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हमला कर सकते हैं और अपने से 1.5 गुना ज्यादा वजन वाले शिकार को भी आराम से हवा में लेके उड़ सकते हैं। ये अपने शिकार को 5 किलोमीटर दूर से भी देख सकता है और पानी के अंदर डुबकी लगा के भी मछली को पकड़ सकता है। ईगल के पंजे 3 से 4 इंच बड़े होते हैं जिससे अपने शिकार को मजबूती से पकड़ता है।